अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करते हैं सब भाई है। ये होंगे। ये टेबल वाली हैंड वेंडिंग मशीन तैयार हुई है। ये जिस भाई को भी चाहिए हमसे रब्ता कर सकता है। सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। ये हमारे नंबर, इन पर रब्ता कर सकता है जिस भाई को चाहिए हो। डिलीवरी ऑल पाकिस्तान 32 36 28 की डाई के साथ। इसके अलावा ये तैयार हो रही है बड़ी, ठीक है। इसके अलावा डबल हेड, सिंगल हेड, 3-4 मॉडल है हमारे पास, ठीक है। इस बाइक को भी जो भी मॉडल चाहिए वो मिल जाएगा। कार्गो ऑल पाकिस्तान। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है, ग्रीन कलर में तैयार हुई है, ठीक है। ऑटो रिवर्स फॉरवर्ड है, ऑटो क्लच ब्रेक सिस्टम, ठीक है। इसके अलावा ये देखें, ये भी तैयार होने वाली है, ठीक है।